लाठी क्षेत्र में 20 टारगेट हुई मिसाइल। फील्ड फायरिंग रेंज से मिसाइल टारगेट से भटकी है। जमीन से हवा में फायर की गई थी मिसाइल। क्षेत्र के भादरिया गांव में मिसाइल गिरी है। मिसाइल गिरने से इलाके में हड़कंप मचा है। पाकिस्तान के सिक्योरिटी सोर्सेज का यह कहना है कि इंडिया ने ये मिसफायर नहीं हुआ, बल्कि इंडिया ने इंटेंशनली इसे हिट किया है अपने विलेज के करीब, पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब, ताकि पाकिस्तान का रिस्पांस जो है वो टेस्ट किया जा सके। भारत जो है इसने फिर एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल जो है वो चला दिया। ये क्या भारत कर रहा है? भारत ने, और ये बैलिस्टिक मिसाइल है। एक ना एक दिन हम लोगों को इनके खिलाफ फिर खोल के लड़ना पड़ेगा। पाकिस्तान के करीब उधर जो मिसाइल चला है और इस मिसाइल ने जो तबाही मचाई है, ये पाकिस्तान के लिए बहुत अलार्मिंग और एक बहुत बड़ी वेकअप कॉल भी है। जमीन से बहुत ऊपर फ्लाई नहीं करता, इस वजह से रेडार को डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है। कभी 2 कान के नीचे लगाएं तो हमारे ही लगाएं सर। गलती से भी अगर मिसाइल चल जाता है तो वो उड़कर सर हमारे ही आ जाता है। इंडिया जनाब एक बड़ी ताकत बन चुका है। इंडिया ये वो इंडिया नहीं है, ये उन लोगों को वो बताना चाहते हैं। इंटरनेशनल बॉर्डर से इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट है। इंडियन मीडिया ने और इंडियन एयरफोर्स ने कंफर्म कर दिया है, भारतीय मिसाइल ने तबाही मचाई है और इस मिसाइल के चलने के बाद पाकिस्तान का सख्त तरीन मौक़िफ़, सख्त तरीन जवाब जो है वो भी इस वक्त कम्युनिकेट कर दिया गया है। क्या क्या आपको मैं बताऊं, मगर ये मूडी जो है फिर भी रुकता नहीं है ना। जो पोखरान फील्ड है, फायरिंग रेंज राजस्थान में, वहां पर इंडियन एयरफोर्स ने एक मिस्टेकनली अपना S-125 पिचोरा मिसाइल जो है वो इनका मिसफायर हुआ और गिरा। और पाकिस्तान का राजस्थान शेयर्स अ बॉर्डर विद पाकिस्तान, बाय द वे, इस चीज को ज़हन में रखिएगा। तो अब एक गांव है नाज़रीन इकराम, लाठी एरिया के अंदर, जिसका गांव का नाम है भदरिया। वहां पर इंडिया का ये S-125 पिचोरा मिसाइल जो है ये गिरा और यहां पर 3 लोग जो हैं वो जख्मी हुए। इसने अच्छी खासी तबाही मचाई और ये मिसफायर है। और ये जो भडरिया विलेज है वहां पर ना सिर्फ ये मिसफायर हुआ बल्कि ये मिसाइल जो है ये क्रैश हो गया। अच्छा, अब इसके हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि ये जो इंडियन एयरफोर्स है उसने इस मिसाइल को 1961 में ऐड किया था, अपने सिस्टम में इंडक्ट किया था। 1961 से लेकर अभी तक ये इसे सर्विस में रखे हुए। बॉर्डर है पाकिस्तान के करीब, उधर जो मिसाइल चला है और इस मिसाइल ने जो तबाही मचाई है, ये पाकिस्तान के लिए बहुत अलार्मिंग और एक बहुत बड़ी वेकअप कॉल भी है। इंडियन मीडिया ने और इंडियन एयरफोर्स ने कंफर्म कर दिया है, भारतीय मिसाइल ने तबाही मचाई है और इस मिसाइल के चलने के बाद पाकिस्तान का सख्त तरीन मौक़िफ़, सख्त तरीन जवाब जो है वो भी इस वक्त कम्युनिकेट कर दिया गया है। इसके साथ साथ पाकिस्तान एयरफोर्स इस वक्त मुकम्मल तौर पे रेड अलर्ट पे है। पाकिस्तान जो है वो इसे बिल्कुल एक डिफरेंट एंगल से देख रहा है। पाकिस्तान का इस पर सख्त जवाब आया है। इंडिया ने कुछ पाकिस्तान के सिक्योरिटी सोर्सेज का यह कहना है कि इंडिया ने ये मिसफायर नहीं हुआ, बल्कि इंडिया ने इंटेंशनली इसे हिट किया है अपने विलेज के करीब, पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब, ताकि पाकिस्तान का रिस्पांस जो है वो टेस्ट किया जा सके। अलबत्ता पाकिस्तान के सिक्योरिटी सोर्सेज का मौक़िफ़ जो है वो वही है जो इससे पहले था। वो ये है कि पाकिस्तान डायरेक्टली इंडियन बेसिस को हिट करेगा अगर इंडिया एग्रेशन स्टार्ट करता है। यानी इंडिया की तरफ से फाइटर जेट्स परवाज करेंगे, वो पाकिस्तान की टेरिटरी पे अटैक करने की कोशिश करेंगे, सिंपल। अच्छा, पाकिस्तान की टेरिटरी पे अगर वो अटैक करने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान उस अटैक को नाकाम बनाने का मंसूबा तो रखता है, लेकिन उसके साथ पाकिस्तान का ये प्लान है कि हम इंडियन एयर फोर्स के तमाम तर बेसिस के ऊपर अपनी स्ट्राइक्स करेंगे, टारगेट्स लॉक्ड हैं, उन्हें नाकारा बनाएंगे ताकि इंडिया मजीद अटैक्स ना कर सके। इंडिया ने अब से कुछ देर पहले एक और नोटम भी जारी किया है और ये जो नोटम इंडिया खेल रहा है इसे हम लाइटली नहीं ले सकते, इस चीज को ज़हन में रखिएगा। तो इसे भी समझते हैं कि ये नोटम जो नया जारी हुआ है इसका पाकिस्तान पर क्या इंपैक्ट होगा। ये जो डेवलपमेंट है नाज़रीन इकराम पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर से, आई पर्सनली थिंक कि इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो बहुत ज्यादा है। और राजस्थान बॉर्डर के करीब भारत का ये मिसाइल गिरना और भारतीय मिसाइल का चल जाना, पाकिस्तान के सिक्योरिटी सोर्सेज का इस पर सख्त तरीन रद्द अमल और पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर के ऊपर बढ़ती हुई इंडिया की मूवमेंट। इंडियन एयरफोर्स के तैयारे, अब से कुछ देर पहले हमने फ्लाइट रेडार पे देखा, कार्गो प्लेन्स जो है ना उनकी बहुत ज़्यादा मूवमेंट देखी गई है। फिर इसके साथ इंडियन फोर्सेस जो हैं, उनकी जो आर्मी है, लैंड फोर्सेस, वो पैकेट्स की सूरत में, ताकि सैटेलाइट फुटप्रिंट को मिस कर सके, वो पैकेट्स की सूरत में इंटरनेशनल बॉर्डर जो है पाक इंडिया और LOC उसके करीब अपनी डिप्लॉयमेंट भी इंडिया बढ़ा रहा है। भारत जो है इसने फिर एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल जो है वो चला दिया। ये क्या भारत कर रहा है? भारत ने, और ये बैलिस्टिक मिसाइल है, न्यूक्लियर वॉर हेड लेके जा सकता है। शो द ग्रेट पावर।
टू शो इटसेल्फ कि इंडिया इज अ ग्रेट पावर, कि वो इंडिया जनाब एक बड़ी ताकत बन चुका है। इंडिया ये वो इंडिया नहीं है, ये उन लोगों को वो बताना चाहते हैं। नो, दिस इज एन इंडिया जो ब्राह्मोस की बात कर रहा है, दिस इज एन इंडिया दैट इज इन अ डिफरेंट, जो ये कह रहा है कि जी दुनिया को हम मसला बेच रहे हैं, दिस इज एन इंडिया विच इज टॉकिंग कि जनाब हमें तो हर कीमत के अंदर हम गाड़ियां जाके बनाएंगे, आर्मर्ड गाड़ियां तुनिसिया में, मोरक्को में, तुनिसिया में बनाएंगे जाके। अब यहीं से आप अंदाज़ा लगा लें। और ये जो मिसाइल उन्होंने मारने हैं, आप इसको भी देखें आप थोड़ा सा। ये जो मिसाइल उन्होंने मारने हैं, इनकी भी और कई किस्म के मिसाइल हैं इनके पास, इंडिपेंडेंटली लॉन्च किया गया है। इसकी कैपेबिलिटी फीचर्स ये हैं कि स्टेट ऑफ द आर्ट कम्युनिकेशन सिस्टम प्रोटेक्शन मैकेनिज्म मीन्स के ये इसकी शायद इन रास्ते के अंदर इसकी डायरेक्शन भी चेंज की जा सकती है, क्योंकि कम्युनिकेशन सिस्टम और ये चीज़ें हैं, तो वो इंडिया इज इन दिस गेम, ठीक है जी। और इसकी जो मिसाइल की कहा जाता है कि जो ट्रिजेक्ट्री है वो ट्रैक की गई थी, बहुत ग्राउंड स्टेशंस ने की थी, और ये इंडियंस आर कॉलिंग दिस एज ए टेक्स्ट बुक लॉन्च, कि जिसमें तमाम जो हमारे मिशन के ऑब्जेक्टिव थे वो हमने हासिल किए। भारत ने अभी तक तो किसी के ऊपर अटैक किया नहीं है, अगर कभी दो कान के नीचे लगाएं तो हमारे ही लगाएं सर। गलती से भी अगर मिसाइल चल जाता है तो वो उड़कर सर हमारे ही आ जाता है। इंडिया जनाब एक बड़ी ताकत बन चुका है। इंडिया ये वो इंडिया नहीं है, ये उन लोगों को वो बताना चाहते हैं। हमारी भारत के साथ 4 रोज़ा जंग हुई, उसमें भारत ने ब्राह्मोस का इस्तेमाल किया। क्रूज मिसाइल की ये खूबी होती है मुंतहा, और आपको मालूम ही होगा कि ये ट्रेन हगिंग इसकी फ़्लाइट होती है, यानी ये कि ज़मीन से बहुत ऊपर फ्लाई नहीं करता। इस वजह से रेडार को डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है ब्राह्मोस को। और ये अगर, क्योंकि ब्राह्मोस जो है या क्रूज मिसाइल। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान 2.0 में आपका स्वागत है। इस समय भारत की तीनों सेनाएं, वायुसेना, जल सेना और थल सेना, पाकिस्तान बॉर्डर पर युद्धाभ्यास कर रही है। इस युद्धाभ्यास को त्रिशूल नाम दिया गया है। इसी बीच युद्धाभ्यास के दौरान मिसाइल मिसफायर हो गई। मिसाइल का धमाका सुन पाकिस्तान में अफरा तफरी मच गई। उनको लगा कि युद्ध शुरू हो गया है, जबकि ये तो एक मिसफायर था। पाकिस्तान डर के साए में जी रहा है। भारत पाकिस्तान सीमा के पास राजस्थान के जैसलमेर में स्थित पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में शनिवार को भारतीय सेना की एक मिसाइल मिसफायर हो गई। यह मिसाइल जैसलमेर के लाठी क्षेत्र में भदरिया गांव के पास गिरी, जो इलाका गांव से थोड़ा दूर है। यह घटना त्रिशूल युद्धाभ्यास के दौरान हुई। इसमें स्वदेशी हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि त्रिशूल युद्धाभ्यास में मेड इन इंडिया हथियारों का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इस मिसफायर मिसाइल की आवाज काफी दूर तक सुनाई दी। उसके बाद सेना के अधिकारियों ने तत्काल सर्च ऑपरेशन चलाया। जवानों ने भदरिया गांव के पास से मिसाइल को बरामद किया। जो अवशेष बच गए थे उनको फायरिंग रेंज में पहुंचाया गया। पाकिस्तान इस मिसाइल से इतना डर गया है कि उसने अपनी सेना को रेड अलर्ट पर कर दिया। उनके अनुसार भारत किसी भी समय हमला कर सकता है।